गाइस, वेलकम बैक टू एंजल्स इंग्लिश लर्निंग। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी क्लास 9th की बीहाइव बुक का फर्स्ट चैप्टर द फन दे हैड। सो फ्रेंड्स, ये जो फर्स्ट चैप्टर है द फन दे हैड, इसमें फ्यूचर में कैसे पढ़ाई होने वाली है, फ्यूचर में कैसे स्टडीज होने वाली हैं, उसके बारे में बताया गया है। और ये जो स्टोरी है ये बहुत साल आगे की कहानी है, ये ईयर 2157 की कहानी है। उस वक्त कैसे स्टडीज होंगी, कैसी पढ़ाई होगी, ये सब कुछ हम इस स्टोरी में जानेंगे। इस स्टोरी में दो कैरेक्टर्स होते हैं, एक होता है टॉमी और एक होती है मागी। टॉमी जो है वो 13 इयर्स का है और मागी जो है वो 11 इयर्स की है। ये दोनों ब्रदर एंड सिस्टर हैं और एक बार इनको इनके घर में एक बुक मिलती है जिसकी हेल्प से ये आज की स्टडीज के बारे में जान पाते हैं, आज की स्कूलिंग के बारे में जान पाते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी स्टोरी का एक्सप्लेनेशन। इस स्टोरी में बताया गया है कि फ्यूचर में जो स्कूल्स होंगे वो हमारे आज के स्कूल्स की तरह बिल्कुल नहीं होंगे। जैसे हम आज अपने फ्रेंड्स और टीचर्स के साथ में स्कूल में जाकर के पढ़ाई करते हैं, वैसा उस टाइम बिल्कुल भी नहीं होगा। फ्यूचर में रोबोटिक टीचर्स होंगे, ई लर्निंग होगा, वर्चुअल क्लासेस होंगी। जैसे हम इस टाइम पे वर्चुअल क्लासेस ले रहे हैं, तब ऐसे ही क्लासेस हुआ करेंगी और वहां पर आपको रोबोटिक टीचर्स पढ़ाएंगे। कंप्यूटर स्क्रीन होगा एक बड़ा सा और उस पर ही आपको अपने घर पर रहकर ही अपनी स्टडीज को करना होगा। तो ये सब कुछ इस चैप्टर में बताया गया है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि हमारी इस स्टोरी में दो मेन कैरेक्टर्स हैं, एक है टॉमी और दूसरी है मागी। एक दिन टॉमी को अपने घर में खेलते खेलते एक बुक मिल जाती है और उन लोगों ने बुक्स कभी नहीं देखी होती हैं क्योंकि वो तो वर्चुअल क्लासेस और ई लर्निंग के थ्रू पढ़ रहे होते हैं। तो टॉमी बताता है कि ये बुक जो है वो दादाजी के टाइम की रही होगी और वो उस बुक को टर्न करके उसको पढ़ना शुरू करता है, देखना शुरू करता है कि उसमें क्या लिखा है। तो जैसे जैसे वो उस बुक को टर्न कर रहा होता है तो उस बुक के पेजेस जो हैं पुराने होने की वजह से एकदम येलोविश हो गए थे, पेल हो गए थे, पीले पड़ गए थे और वो टीयर अप हो चुकी थी, थोड़ी फटी फटी सी बुक हो रखी थी वो। तो जब वो उसको पलट रहा होता है तो उसे बहुत ज्यादा फनी लग रहा होता है। और वो उसे फनी क्यों लग रहा होता है? क्योंकि उसका जो कंप्यूटर स्क्रीन था उस पर जो भी टेक्स्ट होते थे वो मूव करते रहते थे, मगर इस बुक में ऐसा नहीं था। वो जो भी पेज टर्न कर रहा था उस पर जो भी वर्ड्स और टेक्स्ट लिखे हुए थे वो एज इट इज लिखे हुए थे। तो ये सब देख करके उसे और मार्गी को बहुत अजीब लग रहा था कि ऐसा कैसे है, यहाँ पर तो वर्ड्स बिल्कुल मूव ही नहीं कर रहे हैं। और ऐसा देख करके टॉमी कहता है ये तो बिल्कुल वेस्ट है। अब वो इस बुक को वेस्ट क्यों कहता है? वो इसलिए ऐसा कहता है कि जो भी एक बार इस बुक को पढ़ लेगा वो इसे फेंक देगा, दोबारा तो इसको नहीं पढ़ेगा। जबकि हमारी जो कंप्यूटर्स हैं उसमें हम मिलियंस ऑफ बुक्स को स्टोर कर सकते हैं, उसमें इतनी सारी बुक्स हैं और अभी हम और भी बुक्स को स्टोर कर सकते हैं। किसी भी बुक को फेंकने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। और उसके बाद में टॉमी उस बुक को रीड करना स्टार्ट करता है। टॉमी मागी को बताता है कि इस बुक में स्कूल्स के बारे में लिखा है और मागी सोचती है अरे स्कूल के बारे में कोई क्यों लिखेगा, स्कूल्स तो इतने बेकार होते हैं। और मागी स्कूल को बेकार क्यों कह रही होती है? ऐसा इसलिए वो बोलती है क्योंकि उसका ज्योग्राफी का जो मैकेनिकल टीचर है वो बार बार टेस्ट लेता जा रहा है और मागी उसमें बहुत बेकार परफॉर्म कर रही है, इसलिए उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है स्कूल और पढ़ाई के बारे में बात करना और सुनना। और उसकी मम्मा जो है वो उसका खराब परफॉर्मेंस देख करके उस पर गुस्सा भी कर रही हैं, इसलिए उसे इस टाइम बिल्कुल भी स्कूल और पढ़ाई के बारे में कुछ भी सुनना अच्छा नहीं लग रहा होता है। काफी टाइम तक जब मागी इतना ही खराब परफॉर्मेंस देती रहती है ज्योग्राफी में तो उसकी मम्मा परेशान होकर के कंट्री इंस्पेक्टर को बुलाती हैं। कंट्री इंस्पेक्टर यहाँ पर कोई पुलिस ऑफिसर नहीं है, ये उस मैकेनिकल टीचर को ठीक करने के लिए आया होता है और वो आकर के मागी से मिलता है, उसको एक एप्पल देता है और वो उस मैकेनिकल टीचर को अपने साथ ले जाता है। जब वो उस मैकेनिकल टीचर को लेकर के चला जाता है तो मागी बहुत खुश होती है और वो ये एक्सपेक्ट करती है कि आई विश अब ये ठीक होकर के वापस ही ना आए और हमेशा के लिए खराब हो जाए।
लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो कंट्री इंस्पेक्टर उस मैकेनिकल टीचर को ठीक करके 1 घंटे में ही वापस ले आता है और वो वापस आकर के मागी की मम्मा को बताता है कि मागी जो है वो ज्योग्राफी में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और इस मैकेनिकल टीचर का जो ज्योग्राफी वाला पोर्शन था वो मागी की एज के हिसाब से बहुत ज्यादा फास्ट फॉरवर्ड हो रखा था, जिसको अब मैंने उसकी एज के हिसाब से सेट कर दिया है, तो अब ये ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। ऐसा सुन के उसकी मम्मा को अच्छा लगता है, लेकिन मागी बिल्कुल भी खुश नहीं होती है क्योंकि वो ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये मैकेनिकल टीचर कभी ना आए। और एक बार ऐसा हुआ था कि टॉमी का मैकेनिकल टीचर खराब हो गया था, तो उसका मैकेनिकल टीचर 1 मंथ बाद बन के आया था। तो वो ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि आई विश कम से कम ये 1 महीने के लिए तो खराब हो जाता, 1 महीने के लिए तो नहीं बन के आता, मगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो वो काफी ज्यादा सैड हो जाती है और मागी कहती है ओ गॉड, वो बड़ी सी स्क्रीन वाला मॉन्स्टर फिर से आ गया जिस पर टेक्स्ट चलते ही रहते हैं और उसको अपना होमवर्क वाला और टेस्ट वाला स्लॉट बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। वहां पर क्या होता है, उस वक्त में जो एक बड़ा सा स्क्रीन होता है उस पर ही होमवर्क का स्लॉट और टेस्ट का स्लॉट, वहीं पर आपको अपना टेस्ट इंसर्ट करना होता है, अपना होमवर्क इंसर्ट करना होता है और जो भी टेस्ट्स होते हैं वो मैकेनिकल टीचर उसको चेक करके विद इन सेकेंड्स उसका रिजल्ट दे देता है, तो इसलिए उसे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। और हमारे टाइम की तरह वो ह्यूमन टीचर्स तो नहीं है जिनको टेस्ट चेक करने में टाइम लगेगा, तो बहुत जल्दी रिजल्ट आ जाता है, इससे भी वो बहुत ज्यादा परेशान होती है। और ये सब कुछ सोच करके वो वापस से अपनी कॉन्वर्जेशन पर वापस आती है और टॉमी से पूछती है कि स्कूल्स के बारे में मुझे थोड़ा और बताओ, इस बुक में क्या लिखा है। अब टॉमी मागी को बताता है कि वो स्कूल्स जो हैं वो हमारे स्कूल्स जैसे बिल्कुल भी नहीं होते हैं, वहां पर ह्यूमन टीचर्स होते हैं और ह्यूमन टीचर्स जो हैं वो आकर के बच्चों को पढ़ाते हैं। वहां एक बड़ी सी बिल्डिंग होती है जिसमें टीचर्स और स्टूडेंट्स एक साथ आते हैं। तो अब ये सब सुन के मागी शॉक्ड हो जाती है और पूछती है कि कोई ह्यूमन इतना इंटेलिजेंट कैसे हो सकता है कि वो किसी और को पढ़ाए। तो इस पर टॉमी उसको जवाब देता है, क्यों, मेरे पापा भी तो बहुत इंटेलिजेंट हैं, जितना मेरा मैकेनिकल टीचर इंटेलिजेंट है उतने ही मेरे पापा भी इंटेलिजेंट हैं। तो मागी कहती है हाँ तुम सही कह रहे हो, पापा तो इंटेलिजेंट हैं, चलो मैं मान लेती हूँ। अब ये सब सुनने में उसको बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आने लगा था और वो और ज्यादा जानने की कोशिश करती है। उसके बाद में मागी टॉमी से कहती है मगर मुझे तो बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा कि कोई स्ट्रेंजर मेरे घर आकर के मुझे पढ़ाए। तो इस पर टॉमी उसे जवाब देता है, कहता है अरे बुद्धू, कोई भी स्ट्रेंजर वहां तुम्हारे घर आकर के नहीं पढ़ाता था, वहां पर एक बड़ी सी बिल्डिंग होती थी और वहां पर स्टूडेंट्स को जा करके पढ़ना होता था। टीचर्स और स्टूडेंट्स उस बिल्डिंग में एक साथ रहते थे और क्या होता था कि सेम एज ग्रुप के बच्चों को एक क्लास में एक टीचर पढ़ाता था। उनको एक क्लासरूम में रखा जाता था जो सेम एज ग्रुप के बच्चे होते हैं और जो अलग एज ग्रुप के होते हैं उन सबकी अपनी अपनी क्लासेस डिवाइड होती हैं और वो टीचर जो है उनके लिए अलग अलग टीचर्स भी अलॉट किए जाते थे। अब ये सब कुछ सुनकर के मागी बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है और उसको बहुत इंटरेस्ट आने लगता है। तो वो ये सोचती है कि वो बुक लेकर के खुद ही क्यों ना पढ़े और वो टॉमी से बुक ले लेती है पढ़ने के लिए। मागी ने क्या होता है अभी बुक को पढ़ना स्टार्ट ही किया होता है, अभी उसकी बुक खत्म नहीं होती है, इतने में उसकी मम्मा उसे आवाज लगाती है और कहती है चलो मागी आ जाओ, तुम्हारे स्कूल का टाइम हो गया है। तो मागी कहती है नहीं मम्मा मैं अभी नहीं आऊंगी। फिर उसकी मम्मा जब दोबारा से आवाज लगाती है और कहती है नहीं चलो तुम्हें आना पड़ेगा, स्कूल का टाइम हो गया है। तो मागी जाती है और उसका स्कूल कोई बाहर जाकर के नहीं होता है, उसके बेडरूम का जो पास वाला रूम होता है, बेडरूम के बगल वाला रूम, वहीं पर उसका स्कूल होता है जो कि एक फिक्स टाइम पर स्टार्ट हो जाता है, क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं। तो जैसे ही वो जाती है उसकी क्लास स्टार्ट हो गई होती है, उसका जो मैकेनिकल टीचर होता है वो उसको बताता है कि आज हम एडिशन और सब्सट्रैक्शन के बारे में पढ़ेंगे। तो और वो उसको बोलता है कि चलो अपना होमवर्क वाले स्लॉट में इंसर्ट कर दो और वो पढ़ाना स्टार्ट कर देता है। मागी का मैकेनिकल टीचर उसको एक्सप्लेन कर रहा होता है जो भी टॉपिक होता है, लेकिन मागी अभी भी उसी सब के बारे में सोच रही होती है जो कुछ उसने उस बुक में पढ़ा होता है। वो सोच रही होती है
कि कितना मजा आता होगा उन लोगों को। वो लोग सब एक साथ अपना लंच शेयर करते होंगे, अपनी चीजें शेयर करते होंगे, सारे कितने सारे फ्रेंड्स एक साथ रहते होंगे, एक साथ पढ़ाई करते होंगे, एक साथ वो घर जाते होंगे, वहां पर कितने सारे लोग होंगे जिनके साथ वो अपनी बातें करते होंगे। कितना अच्छा टाइम होगा, कितनी सारी मस्ती वो लोग एक साथ करते होंगे। और वो यही सब कुछ सोचती रहती है। उसका मैकेनिकल टीचर जो कुछ भी एक्सप्लेन कर रहा होता है वो उस बड़ी सी स्क्रीन पर चलते ही जा रहा होता है, चलते ही जा रहा होता है, लेकिन मागी का दिमाग वहां पर बिल्कुल भी नहीं होता है। वो वही सब कुछ सोचती रहती है, सोचती रहती है, और वो सोचती है कि वो लोग कितना खुश होंगे, कितना मजा करते होंगे, कितनी मस्ती करते होंगे। तो ये थी हमारी स्टोरी द फन दे हैड। वो यही कहती है कि कितना मजा किया होगा उन लोगों ने, कितना अच्छा वक्त उन लोगों ने गुजारा होगा। सो आई होप यू गॉट द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस स्टोरी। आई होप इट वॉज हेल्पफुल फॉर यू। अब इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन आंसर्स, सारे कॉम्प्रिहेंशन आप इजिली कर पाएंगे। तो मिलती हूँ मैं आपको मेरे नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए। बाय बाय।